रिक्रूटर्स ट्रेनिंग सेंटर में नए बैच पास हुआ, जिसकी आज पासिंग आउट परेड हुई। इस पासिंग आउट परेड में मुख्य मेहमान के तौर पर पंजाब पुलिस अकेडमी फ्लौर के डायरेक्टर DIG GS संधू शामिल हुए, जिन्होंने परेड का निरीक्षण किया और सलामी ली। इस अवसर पर नए भर्ती हुए नौजवानों में जिन्होंने ट्रेनिंग के दौरान बढ़िया प्रदर्शन किया था, उन्हें सम्मानित किया गया। बहुत अच्छी तैयारी करवाई गई है और परेड बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही है और मैं उम्मीद करता हूँ कि जो 414 जवान पास आउट होकर जा रहे हैं ये पंजाब पुलिस वास्ते सही मायने के सैट साबित होगी। सर लॉ एंड ऑर्डर की गल की जाए बहुत अच्छी लड़ाई लॉ एंड ऑर्डर के पुलिस हमेशा कुछ होता है मेनटेन करने वास्ते और कुछ चीज़ इस तरह नहीं कहा जा सकता कि कोई खास प्रॉब्लम रही है। लगातार ये रूटीन के पुलिस वास्ते चैलेंजेस चलती रहती हैं, कुछ इंसीडेंट हो जाते हैं जिन्होंने फिर पुलिस मेहनत करके चैक कर लेती है और उसके बाद फिर रूटीन पुलिस। सर अगर जेकर गल की जाए तो ड्रग जोड़ा है प्रदेश के बहुत ज़्यादा फैलिया हुआ और आए दिन नौजवानों की मौत हो रही है, उसमें लैके ड्रग्स की सप्लाई के कंट्रोल के पंजाब पुलिस ने बहुत वड्डियां कामयाबियां हासिल की हैं। बहुत ही वड्डियां खेपां ड्रग्स दियां डे टू डे बेसिस पर पकड़ियां जा रही हैं।